जानिए जॉन डियर 4 व्हील ड्राइव ट्रैक्टर्स के बारे में। 4 व्हील ड्राइव ट्रैक्टर देता है हेवी ड्यूटी एप्लीकेशंस करने के लिए बेहतरीन खिंचाव। 4 व्हील ड्राइव ट्रैक्टर पर मिलता है अधिक टॉर्क और कम व्हील स्लिपेज, जो प्रोडक्टिविटी को बढ़ाता है। 4 व्हील ड्राइव ट्रैक्टर से सॉइल कॉम्पैक्शन कम होता है, जिससे फसल का अंकुरण अच्छा होता है और खेत में पानी जमा नहीं होता। जॉन डियर, जिंदगी का बेस्ट डिसीजन।